ब्रोंकाइटिस आपके फेफड़ों में जाने वाले वायुमार्ग में होने वाली सूजन है। जब आपके वायुमार्ग, ट्रेकिया और ब्रोंकाई में जलन होती है तो वो सूज जाते हैं और बलगम से भर जाते हैं, जिससे आपको खांसी होती है। ये खांसी कुछ दिनों से लेकर हफ्तों तक रह सकती है। ये ब्रोंकाइटिस का प्रमुख लक्षण है। जब लोग ब्रोंकाइटिस की बात करते हैं तो उनका मतलब आमतौर पर एक्यूट ब्रोंकाइटिस होता है, जो एक अस्थायी स्थिति होती है जिससे आपको खांसी होती है। कई लोगों को ब्रोंकाइटिस की समस्या बार बार और कई बार होती है। इसे क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस मान लिया जाता है। आज इसी पर बात करते हैं। आरोग्य इंडिया प्लेटफॉर्म से जुड़े हैं डॉक्टर एनबी सिंह। बता दें कि एनबी सिंह लखनऊ स्थित बलरामपुर हॉस्पिटल के मुख्य चिकित्सा अधीक्षक हैं। उन्हीं से आसान भाषा में समझते हैं कि ब्रोंकाइटिस को, इसके लक्षणों को और इसके प्रकार को। साथ ही ये भी जानते हैं कि इसका इलाज किस प्रकार से किया जा सकता है। ब्रोंकाइटिस जो है इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रोंकस। ब्रोंकस को हिंदी में बोलें तो सांस की नली, उसमें अगर इन्फ्लेमेशन हो रहा है तो उसको ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। उसमें सूखी खांसी या सांस फूलना होता है। इसके कारण इन्वायरमेंटल भी होते हैं, बैक्टीरियल और वायरल तीनों होते हैं। इसमें अगर एक्यूट ब्रोंकाइटिस बोलते हैं जब उसकी कोई ब्रोंकाइटिस या इन्फ्लेमेशन ऑफ एयरवे 15 दिन से कम है तो एक्यूट ब्रोंकाइटिस बोली जाती है। अगर क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस बोलते हैं तब कि जब वो 3 महीने तक लगातार ड्राई कफ आती रहे, उसके सारे जांचें निगेटिव हों। अगर क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस जब 3 महीने 3 साल तक होती है तब वो क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस बोली जाती है। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस एक COPD के इसमें एक सब टाइप में जाता है। ब्रोंकाइटिस का ट्रीटमेंट प्रोसेस क्या होता है? डॉक्टर के पास पहुंचने का सही समय क्या है? अगर हमें ब्रोंकाइटिस अभी पता चला है, डायग्नोस हुआ है, तो जो डॉक्टर उसको डायग्नोस करेगा वो उसके अकॉर्डिंग बैक्टीरियल, फंगल, वायरल डायग्नोस करके उस हिसाब से अकॉर्डिंग वो ट्रीटमेंट देगा वो। और रही बात जब तक उसको हम PFT या एक्सरे या ब्लड की इन्वेस्टिगेशन या बलगम की जांच, ये सारी उसके इन्वेस्टिगेशन होते हैं। ये सारी चीज़ें जब जांचें हो जाएंगी फिर तब उसको अलग से क्योर उसका संभव हो। ब्रोंकाइटिस का खतरा बच्चों में ज्यादा होता है या फिर वयस्कों में, ये भी जान लीजिए। ब्रोंकाइटिस जो एक्यूट ब्रोंकाइटिस तो किसी को भी हो सकती है। ये इन्वायरमेंट, बैक्टीरिया, फंगस, किसी से भी संक्रमण या से हो सकता है इसमें। और इसमें बच्चा या एडल्ट की कोई वो नहीं है, बच्चे भी इन्वॉल्व हो सकते हैं और बड़े भी। ब्रोंकाइटिस के क्या लक्षण होते हैं? लगातार खांसी जो 1 से 3 हफ्तों तक रहती है ब्रोंकाइटिस का अहम लक्षण होती है। अक्सर ब्रोंकाइटिस वाली खांसी में बलगम भी आता है, लेकिन कई बार सूखी खांसी भी होती है। आपको सांस लेते वक्त एक सीटी जैसी आवाज भी सुनाई दे सकती है। इसके लक्षण इस प्रकार हैं: सांस फूलना, बुखार, नाक बहना, कमजोरी या थकावट। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए आज ही लाइक और सब्सक्राइब करें आरोग्य इंडिया।